जी अस्सलाम वालेकुम मेरे भाई, ये शौक करें ज़रा कबूतर का, मोतियों वाले का। प्योर चूहा कबूतर है। आंख देखें इसकी आप, आउट क्लास स्टैंडर्ड की आंख है। प्योर मोतियों वाला कबूतर है। ये देखें ज़रा माशाल्लाह से, नोक भी देख लें। प्योर चूहा कबूतर है। और मेरे भाई ये पर का शौक करें आप, ठीक है जी। माशाल्लाह से पर देखें कबूतरों के। और ये दुम है, देखे ज़रा बंतर कबूतर का। 4 पीस है, मैं और भी शौक करवाता जी। प्यारे भाई, ये दूसरे नर का शौक करें। वीडियो पसंद आए, वीडियो को लाइक शेयर फॉलो ज़रूर करें। पर देखें ज़रा माशाल्लाह से, आउट क्लास स्टैंडर्ड के इनके पल्ले हैं। ये दुम है और ये पंजे जी। प्यारे भाई, ये फीमेल, ये 2 फीमेल है। पर देखे फीमेल का जी। प्यारे भाई, ये चौथे पीस लास्ट फीमेल का शौक करें। पर देखें ज़रा जी। ब्रदर, ये शौक करें ज़रा परिंदों का, माशाल्लाह से शौक कर लें। जिस भाई की समझ में आए मेरे साथ रब्ता करे। लोकेशन लाहौर शहर, कारगो, आल पाकिस्तान मेरे भाई हो जाएंगे। चेक करें ज़रा परिंदे आप।